फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक रिव्यू फॉर यू यूट्यूब चैनल। अच्छा फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो है ये इंफॉर्मेटिव वीडियो है। जिस तरह पहले की वीडियोस बनती हैं, आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है। आपके लिए एक नई वीडियो का तोहफ़ा। दोस्तों, ये वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, कमेंट्स भी बताया करें कमेंट्स में कि आपको वीडियो कैसी लगी। इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत होती है वीडियो बनाने में, तो आपके लिए कोशिश यही होती है कि नॉलेज शेयरिंग पर्पस तो यही है। मेरा ऑनलाइन भी बिज़नेस है, तो छोटा सा, बहुत बड़ा बिज़नेस नहीं है, बड़ा मामूली सा बिज़नेस है। तो जब मैं कोई चीज़ मंगवाता हूँ, मुझे रिसर्च का भी बड़ा शौक़ है, तो मैं रिसर्च एंड इनोवेशन में जो चीज़ें मंगवाता हूँ वो टेस्ट करता रहता हूँ। अब ये मैं सेल के लिए नहीं मैंने मंगवाया, ये अपने, इसको आप टूल कह सकते हैं। ये तो इसको कहते हैं डॉकिंग स्टेशन, हार्ड ड्राइव डॉकिंग स्टेशन कहते हैं इसको। इससे हार्ड डिस्क चेक होती है। इसमें ये एक लेटेस्ट है। इसको मैंने अली एक्सप्रेस पे भी चेक किया है, तो वहाँ पे भी यही रेट था, बल्कि वहाँ पर शिपिंग डाल के काफ़ी ज़्यादा ये महंगा मिल रहा था। तो मुझे ये मार्केट से भी इसी रेट पे मिल रहा था, मुझे दराज से सस्ता मिल गया। तो इसके अंदर ये मल्टी फंक्शन है। इसमें हार्ड ड्राइव भी चेक हो जाती है, इसमें मेमोरी कार्ड भी टेस्ट हो जाते हैं, उनकी हेल्थ, और मैंने ये इसी पर्पज़ के लिए मंगवाया। तो पहले इसकी एक दो चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसका जो 12, इसकी जो मेजरमेंट है ना, 12, 21 और 12, 13, 21 और 13, ये इसकी डायमेंशंस हैं। यानी कि 13 सेंटीमीटर बाय 13 सेंटीमीटर और बाय, तो ये उन्होंने जो सेलर ने भेजा है उसने मेंशन किया हुआ है इसका वेट 0.1 kg, यानी कि ये 100 ग्राम का है। तो वैसे देखा जाए तो इसका जो वेट है ना 1 किलो बनता है, 1 किलो से भी ज़्यादा बनता है। तो उसकी शिपिंग जो है वो तो तकरीबन 400 450 तक होती है। तो ये है कि शिपिंग अब इसकी 110 रुपीज़ आ रही थी, 120। तो वो ये कलेक्शन सेंटर पे अवेलेबल था, तो मैं उधर से रास्ते में से ले आया हूँ, तो वो मुझे शिपिंग के चार्जेस नहीं पड़े। तो मैं अभी इसको ओपन करता हूँ। सेलर ने किया गया है बड़ा टेक्निकल तरीके से, फ्लायर के अंदर ही, क्योंकि जो चीज़ होती है ना उसका बॉक्स तो अवेलेबल होता है। इस तरह की जो चीज़ होती है ना उसका बॉक्स अवेलेबल होता है। तो जो सेलर हैं उन्होंने किया गया है जनाब, उन्होंने वही बॉक्स पकड़ा है और उसी बॉक्स के अंदर उन्होंने उसको जनाब पैक कर दिया। यानी कि अगर ये आप कह लें कि अगर ये बॉक्स के अंदर आता तो बॉक्स के अंदर ये महंगा पड़ना था, वो यानी कि कह लें कि 100 रुपीज़ का बॉक्स पड़ना था। तो अभी ये उन्होंने फ्लायर यूज़ कर लिया है। ये फ्लायर 15 रुपये का पड़ा होगा। उन्होंने बड़ा टेक्निकल तरीके से इसको पैक किया। अच्छा, इसके ऊपर एक गलती की हुई है सेलर ने फ्रेजाइल का स्टिकर नहीं लगाया, तो ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। अगर ये टूट जाए शिपिंग के दौरान तो ये रिकवर नहीं हो सकता, इसका क्लेम ही नहीं होगा। अच्छा जी, ये एक उन्होंने कार्डबोर्ड यूज़ किया, ये दराज का ही उनके पास पड़ा होगा, उसको उन्होंने यूज़ कर लिया। नहीं जनाब, अब आ जाते हैं अपनी मेन प्रोडक्ट की तरफ। इसके अंदर इसका जनाब अडॉप्टर है, पावर अडॉप्टर है। उसके बाद ये डॉकिंग स्टेशन है। डॉकिंग स्टेशन के अंदर USB ड्राइव है। USB ड्राइव देख लेते हैं इसकी, ये वाली है, मिनी USB है। ठीक है फ्रेंड्स, ये बेसिकली चाइनीज़ मेड है। आप कह लेंगे 0.7 मीटर की ये केबल है,
अप्रॉक्सीमेटली। चार्जर भी अच्छा है। तो अब आ जाते हैं इस डॉकिंग स्टेशन की तरफ आ जाते हैं। इसको आप देख लें, इसका पर्पस क्या होता है। इसका पर्पस ये होता है कि इसके अंदर ना देखिएगा, इसमें ऑप्शंस आ रही हैं। इसमें साटा ड्राइव की ऑप्शन आ रही है, उसके बाद इसमें ये वाली आईडी ड्राइव की ऑप्शन आ रही है, जिसमें ये साटा की ऑप्शन आ रही है, आईडी की ऑप्शन आ रही है, और इसमें ये 2 ड्राइव्स लगती हैं। साटा में एसएसडी भी आ जाती है, दूसरी डिस्क भी आ जाती है ट्रेडिशनल जो है। उसके बाद इसमें ये उन्होंने दिया हुआ है जी, ये बेसिकली ये देखिएगा, ये उन्होंने जनाब ये दिए हुए हैं, लेकिन इसके ऊपर एक मिस्टेक की है उन्होंने कि प्रॉपरली मेंशन नहीं किया। ये आप देख रहे होंगे। अच्छा, इसके अंदर ये यूएसबी ड्राइव है, यूएसबी को भी आप चेक कर सकते हैं, उसकी हेल्थ देख सकते हैं। उसके बाद इसमें ये एसडी कार्ड लिखा हुआ है, इसमें एसडी कार्ड चेक होगा। और उसके बाद इसमें ये ड्राइव है एमसी ड्राइव भी इसमें चेक हो जाती है। उसके बाद ये टीएफ कार्ड है, और ये बहुत ही ज़्यादा बारीक लिखा हुआ है। ये सीएफ कार्ड है, ये टीएफ कार्ड है, जिसको माइक्रो एसडी कार्ड कहते हैं। ये वाली पोर्ट सीएफ कार्ड की है, ये वाली पोर्ट उसकी आपकी, ये वाली जो पोर्ट है माइक्रो एसडी कार्ड की है, ये वाली पोर्ट एसडी कार्ड की है, और इसके ये एमसी कार्ड है, ये यूएसबी पोर्ट्स हैं इसकी, ये आप देख सकते होंगे। इसके अंदर इस तरह की ड्राइव इस तरह लगेगी। अभी इस वक्त मेरे पास एक खुली हुई ड्राइव है, मैं चेक कर लेता हूँ। आपको मैं ड्राइव भी लगा के दिखा देता हूँ, इसमें ड्राइव किस तरह लगेगी। ये मेरे पास एक एसएसडी है सॉलिड स्टेट, तो मैं आपको लगा के चेक करवा देता हूँ। ये देखिए, सॉलिड स्टेट जो ड्राइव है ना, ये इस तरह की होती है। तो ये इसका बना हुआ है, इसको आपने ये देखिएगा, ये सॉलिड स्टेट ड्राइव इसमें लग गई है। अब इसमें साटा भी इसी तरह लग जाएगी, छोटी भी लग जाएगी, बड़ी भी लग जाएगी। आईडी की भी ऑप्शन है, इसमें आप क्लोन भी कर सकते हैं। इसमें 3.5 वाली जो डिस्क है वो भी चेक हो जाएगी, 2.5 वाली भी चेक हो जाएगी, और इसमें आप आईडी से साटा क्लोन भी कर सकते हैं। तो आईडी तो अब इतनी यूज़ नहीं होती, ज़्यादातर साटा ड्राइव ही यूज़ होती है, तो इनको साटा का डबल कनेक्शन देना चाहिए था। बहरहाल वो इन्होंने दिया नहीं। तो अब साटा टू साटा अगर क्लोनिंग करनी हो तो वो मेरा ख्याल इसमें पॉसिबल नहीं हो सकेगी। ठीक है, डॉकिंग स्टेशन। बहरहाल ये एक वीडियो थी जो दोस्तों से शेयर की है आज मैंने। तो यूएसबी की इसकी जो केबल है, तो इसकी जो कनेक्टिविटी होगी ना फ्रेंड्स, वो वाया यूएसबी केबल होगी। तो ये इसकी केबल है, और ये इसका अडॉप्टर है। उसके बाद इसमें एक ऑन ऑफ स्विच भी दिया हुआ है, और इसके अंदर ना एक ओवर ड्राइव की ऑप्शन है, और मिनी साटा टाइप इन्होंने लिखा हुआ है। अच्छा, वो अब इसके अंदर उनको चाहिए था कि NVMe या इस तरह की जो डिस्कें आ रही हैं ना आजकल, उनकी भी ऑप्शन होनी चाहिए थी। बहरहाल वो ऑप्शन इसमें नहीं है। तो ये आपको मैं दिखाता हूँ इसकी बैक साइड। ये ऑन ऑफ है, ये इसका पावर अडॉप्टर है, ये इसकी कनेक्टिविटी है जो आपके कंप्यूटर के साथ होगी। इसका कोई ड्राइवर शायद उन्होंने कोई नहीं दिया हुआ, तो सॉफ्टवेयर इसका चेक करना पड़ेगा। तो ये फ्रेंड्स आज की वीडियो थी, मैं उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह फिर किसी दूसरी वीडियो में आपसे दोबारा मुलाकात होगी। इजाज़त चाहूँगा। वीडियो देखते रहें, लाइक करते रहें, और कमेंट्स में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में दोबारा आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।